कह रही क्या बदतमीजी बेगैरत तो नहीं तू? क्या करूं यार इसको तो पागल तो नहीं है तू? ये ले लगा इसको। लचक मचक एकदम ताज़ा फ्रेश फुल शो इस। अस्सलाम वालेकुम बड़े भाई। बड़े भाई मैंने इधर सुबह गाड़ी भाईजान एक मिनट। अस्सलाम वालेकुम। ये अपना कारसाज किस तरफ है यार भाईजान? मोहम्मद अली सोसाइटी कौन सा रास्ता गया? ये क्या हो गया? ये क्या हो गया भाई? क्या हो गया? पागल हो गया क्या? क्या हो गया यार? पहने में गंदे कर रहा है यार। गंदे का साफ सही तो लग रहा है यार। क्या बदतमीजी तो बेगैरत तो नहीं तू? क्या करूं यार इसको तो पागल तो नहीं है तू? इंसान का बच्चा पैंट साफ कर क्या कर रहा है? हाँ क्या करी है? क्या करूं? और यार छीन का कहीं ना कहीं तो साफ करता, वो एकदम आप सामने आ गया, मैंने लगा दिया। इतना बड़ा हो गया। ओहो ये क्या हो गया भाई? ओ भाई तो क्या करूं? सुबह से नदियां बहती जा रही, पैसे नहीं है जाने के। पैसे नहीं है मतलब मुझसे लेकर पैसे भी तो साफ कर लेना ऐसे हाथ में। क्या हो गया यार? क्या हो गया हल्का बच्चा यार? अभी आ गया तो साफ कर लिया। आपको देख के लग रहा है आप 2-3 साल से नहाए नहीं, तो मैंने बोला साफ कर लूं। क्या हो गया यार? सुनो तो सही, कहाँ जा लो क्या कर रहे हो? यार हाथ साफ करो, मार क्यों रहे हो? अपने से साफ करो। तो मैं अपने से क्यों करूं? गंदा हो जाऊंगा यार। मेरे को गंदा कर दिया तो यार आप घर जाके साफ कर लेना। अबे किस चीज का साफ कर लूं? ऐसे हो जाएगा ऐसे। कर इसको साफ कर अपने कपड़ों से। इधर मैं कर। ओ भाई अपने कपड़ों से कर। मेरे कपड़े साफ हैं अंकल। ओ भाई मैं क्या करूं अपने कपड़ों को गंदा करके? तो धो लेना घर जाके। किससे धोऊं? तो भाईजान ये क्या कर रहे हैं आप? क्या तरीके का आ रहे हैं? यार कहीं ना कहीं तो हाथ साफ करने हैं ना, आप कहीं नहीं ये क्या तरीके का आ रहे हैं? क्या हो गया यार आपको? क्या गंदे आदमी क्या हो गया यार? क्या चपाट मार हो गया? पागल तो नहीं हो गया? गंदे क्या करूं यार? अभी आती है छींक में तो आ जाती है यार। ये कैसे कर दिया करो? नहीं कर रहे यार? पागल तो नहीं हो गया? मार हो गया तुझे? क्या हो गया तुझे? नहीं यार ये लो, ये नहीं करो यार। ये क्या बदतमीजी है? क्या हो गया यार? क्या कर रहे हो? बदतमीजी क्या कर रहे हो? ये क्या हो गया यार? वो निकल आया, अभी मैं क्या करूं? भाई जा भाई जा। लगाना था यार, अब हाथ नहीं साफ क्या करो। लगाना था? भाई क्या लगाना था? लगा रहा हूँ यार जो लगाना था। कहाँ से आया? जल्दी इधर से। यार क्या कर रहे हो भाई? यार खाना खाने जा रहा हूँ, हाथ साफ कर रहा हूँ। साफ क्यों कर रहे हो? तो यार खाना खाने से पहले हाथ नहीं साफ करते? खाना खाओ तो यहाँ से क्यों साफ कर तो रहे हो? आप खाना नहीं खाते, हाथ साफ नहीं करते? मैं नहीं जानता, साफ करो इसको। यार क्या हो गया यार? खुद ही कर लो। ये क्या हो गया? क्या हो गया? छींक आई थी तो वो आ गया तो लगा दिया मैंने। लगा दोगे मतलब? तो यार अभी साफ भी तो करने हैं ना हाथ मैंने अपने। मैं आपको एड्रेस बताने के रुका हूँ यार, आप ये कैसे कर रहे हो? कुछ भी नहीं हुआ यार, ये ऐसे करो साफ हो जाएगा। इतनी गंदी भाई क्या लगा दिया यार क्या करूं? निकलता ही जा रहा है यार। तो यार जाएगा आप ऐसे करोगे यार? तो क्या निकलता ही जा रहा है यार? निकल रहा है तो आप मेरे अंदर निकालो। साफ कर रहा हूँ, साफ कर रहा हूँ। नहीं तू साफ नहीं कर, तेरी मेहरबानी। मैं कर लेता हूँ साफ। भाई जा, कौन सा पागल खाने से आया है? अबे कहाँ से आया तू? जापान। जापान से आया? जा जापान वापसी आ चल। टिकट करा दो, चला जाता हूँ। पेट पागल हो गया क्या भाई? यार वो मेरा पेट खराब है इस वजह से। क्या हो गया क्या? पेट खराब है यार। जा यहाँ से जा। यार मार क्यों रहे हो? यहाँ से जा। पेट खराब है यार, इस वजह से बहुत छींकें आ रही हैं यार। इधर तो आओ। छोड़ बात तो सुनो। अपने हाथ साफ कर। हाथ नहीं लगा। साफ कर लेना यार। सर साफ करता हूँ अरे सर और लगा रहे हैं अभी, क्या किया सर? कर लेना ना यार साफ। क्या हो गया भाई? ये सर ऐसा नहीं करते हैं सर। हेलो सर। यार एक है नेचुरल चीज़ है, अब आ जाती है यार। अरे को आपको कभी नहीं आती। ये क्या तरीका है सर? हेलो क्या कर सकते हैं यार, इससे ज़्यादा और कुछ थोड़ी ना कर सकते हैं। इसे साफ कीजिए सर। ऐसे कैसे साफ होगा? ऐसे करो साफ हो जाएगा यार। साफ करो।
यार मैंने खुद साफ किया अपने हाथ साफ करने के लिए और अभी मैं साफ करो इसे। यार ऐसे हटाओ इसको, हटाओ। ऐसे करोगे आप? ऐसे करो ना यार, ये देखो। मैं क्यों करूँ ऐसे यार, आपने लगाया। तो यार घर जाके धो लेना यार। अभी साफ करो यार, इसे अभी साफ करो। मैनर्स नहीं है, मैनर्स होते तो आप ऐसे करते हो मेरी बात तो सुनो यार। क्यों? घर जाके साफ कर लेना यार। आपने यहाँ आप भी घर जाके कर लेते, आपने यहाँ क्यों किया? तो यार मैं निकलता जा रहा है कहीं तो साफ करना है ना। तो आप कहीं भी निकालो, ये गलत है ना यार। यार गलत क्या है इसमें? आपका नहीं निकलता? मेरा निकलता है तो मैं आपके कर दूं क्या? मेरे क्यों करोगे? किसी और तो के भाई करो नहीं, जाके। आपने जब मेरे किया तो मैं आपके नहीं करूँगा। यार तो किसी और के कर लो यार। मजाक कर रहे हैं, पूरा नहीं बनाना। वो सामने कैमरा लगा हुआ, कैमरा लगा हुआ देख के पीछे। नहीं लगाओ, ये खड़क नहीं लगाओ, ये कौन सा बात है? हाथ से साफ करो, हाथ से साफ करो, ये नहीं लगाओ, ये नहीं बाबा ये लगाओ, ये थोड़ा यहाँ पे साफ करो, इधर साफ करो बाबा, ये नहीं ये लग गया इधर बाबा इधर साफ करो, ये कौन सा बात है? बाबा थोड़ा सा तो लगा ये है। खड़ंग है, खड़ंग नहीं क्या करोगे? ये खड़ंग नहीं है, इधर नहीं इधर साफ करो। नहीं इधर साफ करो। बाबा मजाक कर रहे हैं यार, आपने मेरे कपड़े फाड़ दिए। तुमने ये क्या किया सर?